चलो चलते हैं, वीनन देश की तरफ निकलते हैं। चलिए। अब यहाँ कुछ देर आराम कर लेते हैं। ठीक है, मैं आप लोगों के लिए खाना तैयार करता हूँ। बस आप लोग 1 मिनट रुकिए। अच्छा ये बताओ, क्या तुम आइटम बॉक्स किल लाए हो मुकादा? अच्छा, इसीलिए तुम्हारे पास ज्यादा सामान नहीं है। हाँ, हालांकि वो ज्यादा बड़ा भी नहीं है। ये मैजिक स्टोव तो शानदार लग रहा है। हाँ, मुझे ये अपने दोस्त से मिला था। अरे ये तो आपकी आंखें सही जगह पर हैं। ये है हमारा बेस्ट आइटम, मैजिक स्टोव। बस थोड़ा सा मैजिक छिड़कने से ये जल जाता है। ये साथ हो तो आग जलाने की झंझट ही खत्म। अब आपको देने होंगे बस 50 सोने के सिक्के। इतना महंगा? इतने पैसे मेरे पास थे नहीं, इसलिए मैंने